मैं मेवाड़ धरा से हूँ, जहाँ के कण कण में, पत्ते पत्ते बूटे में वीरों की गाथाएं अर्जित है, जहाँ पर महाराणा प्रताप ने मुगलों के दांत खट्टे कर दिए थे, तो दूसरी तरफ महारानी हाड़ी ने अपना शीश कटाकर युद्ध भूमि में भेज दिया था, ताकि वहाँ उसके पति हैं जो वियोग में थे, वह ऐसा नहीं हो कि युद्ध में विमुख हो जाएं। पन्नाधाय ने अपने पुत्र का बलिदान दिया था महाराणा उदय को बचाने के लिए। तो आइए, ऐसे वीरों पर मैंने कुछ मुक्तक रखे हैं जो मैं आपके समक्ष रखना चाहती हूँ। लहू की बूंद से जिसने धरा पर नाम लिख डाला, लहू की बूंद से जिसने धरा पर नाम लिख डाला, धरा मेवाड़ की खातिर सभी अपना मिटा डाला। जहां प्रताप हो जन्म में तुझे माटी नमन मेरा, जहां प्रताप हो जन्म में तुझे माटी नमन मेरा, शहंशाहों की फौजों का घमंड सब चूर कर डाला। और आगे सुनिए, सुहागन वो नवेली थी मगर क्या काम कर डाला, सुहागन वो नवेली थी मगर क्या काम कर डाला, निशानी शीश की देकर जहां में नाम कर डाला। तेरा हाड़ी धरा मेवाड़ पर एहसान है भारी, नहीं कीमत कोई इसकी बड़ा बेदाम कर डाला। और उन शहीदों को या उन हवाओं को सलाम जो शहीद से छूकर गुजर जाती हैं, उन बारिश की बूंदों को सलाम जो शहीद के तन मन को ठंडक पहुंचाती हैं, उस माटी को सलाम जहां से शहीद गुजरता है। तो मैं कहती हूँ, शहीदों के कदम चूमे वो राहें भी मुकद्दस हैं, शहीदों के कदम चूमे वो राहें भी मुकद्दस हैं, नमी आँखों में ले आए वो आहें भी मुकद्दस हैं, जन्म उनको दिया जिसने करूं हरदम नमन, उनको झुलाया प्यार से झूला वो बाहें भी मुकद्दस हैं। और आगे सुनिए, सपूतों ने लहू देकर बढ़ाया मान माटी का, सपूतों ने लहू देकर बढ़ाया मान माटी का, इबादत की तरह उसने लगाया ध्यान माटी का, इसे चूमो इसे पूजो करो सजदे सभी कम हैं, इसे चूमो इसे पूजो करो सजदे सभी कम हैं, जहां तक भी रहे ये दम करे गुणगान माटी का, जहां तक भी रहे ये दम करे गुणगान माटी का, जहां तक भी रहे ये दम करे गुणगान माटी का। और शहीदों पर एक मुक्ता और सुनिए, अगर मर भी मैं जाऊं तो जरा एहसान कर देना, अगर मर भी मैं जाऊं तो जरा एहसान कर देना, वतन के नाम पर बेटे को भी कुर्बान कर देना, अभी वो कोख में माँ के रखा है नाम शहजादा, अभी वो कोख में माँ के रखा है नाम शहजादा, जन्म पर नाम उसका तुम हिंदुस्तान कर देना, जन्म पर नाम उसका तुम हिंदुस्तान कर देना। धन्यवाद, आभार।
मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ सोहनलाल जी प्रेम साहब को, हरिओम सिंह जी को, दिनेश जैन को, सीपी अग्रवाल साहब को, जो मेरी बराबर हौसला अफजाई कर रहे हैं, बराबर बहुत सुंदर सुंदर कमेंट लिख रहे हैं, क्योंकि आपकी उपस्थिति ही हमारा सबसे बड़ा उपहार है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं एक बार पुनः जन सरोकार मंच टोंक से को आभार देती हूँ कि जिन्होंने इस पटल पर मुझे आमंत्रित किया। और ये हूँ या बुरा नहीं जानती, मैं अच्छा लिखती हूँ या बुरा नहीं जानती, मैं गीत लिखती हूँ या गजल नहीं जानती, जब माँ पर लिखती हूँ तो बेटी रोती है, और बेटी पर लिखती हूँ तो माँ क्यों रोती है, इस उलझन को सुलझाने के लिए लिखती हूँ। सच तो यह है कि मैं आपकी दर्द को, आपकी पीड़ा को और आपकी कहानी को लिखती हूँ। तो आइए मैं आपको कुछ गजलें आपके सामने पेश करती हूँ। सबसे पहले जो मैं आपके एक मतला और कुछ शेर। प्यार को तुम कभी तो जताया करो, मतला है प्यार को तुम कभी तो जताया करो, धड़कने अपने दिल की सुनाया करो, प्यार को तुम कभी तो जताया करो। और शेर है, रेत पर सो गए आसुमा ओढ़ कर, रेत पर सो गए आसुमा ओढ़ कर, रेत पर सो गए आसुमा ओढ़ कर, ये अदा तुम फकीरों से पाया करो। और शेर सुनेगा, फूल तो फूल है कब बिखर जाएंगे, फूल तो फूल है कब बिखर जाएंगे, फूल तो फूल है कब बिखर जाएंगे, आप फूलों से दिल मत लगाया करो। और शेर सुनिएगा, और के पाँव से दौड़ना छोड़ दो, और के पाँव से दौड़ना छोड़ दो, और के पाँव से दौड़ना छोड़ दो, हौसला आपका आजमाया करो। और शेर सुनेगा, आप हो जाएगी हर गजल दिल नशी, आप हो जाएगी हर गजल दिल नशी, आप हो जाएगी हर गजल दिल नशी, जान कर भी कभी चोट खाया करो, प्यार को तुम कभी तो जताया करो, धड़कने अपने दिल की सुनाया करो, प्यार को तुम कभी तो जताया करो। बहुत बहुत आभार, आपका स्वागत, अभिनंदन। मैं आपको एक दूसरी गजल आपके सामने पेश कर रही हूँ। बात करने लगे आज फिर प्यार से, बात करने लगे आज फिर प्यार से, आप बच के रहो प्यार के वार से, बात करने लगे आज फिर प्यार से, आप बच के रहो
प्यार के वार से बात करने लगे आज फिर प्यार से। मतलब एक बार सुन और सुनिए, बात करने लगे आज फिर प्यार से, आप बच के रहो प्यार के वार से, बात करने लगे आज फिर प्यार से। और शेर सुनेगा, तीर तलवार से हम कभी ना डरे, तीर तलवार से हम कभी ना डरे, खौफ लगने लगा फूल की मार से। और शेर सुनेगा, चार पैसे जरा पास क्या गए, चार पैसे जरा पास क्या गए, चार पैसे जरा पास क्या गए, दौड़ने वो लगा तेज रफ्तार से, दौड़ने वो लगा तेज रफ्तार से। और शेर सुनेगा, रेशमी जब लिबासों में मैं आ गई, रेशमी जब लिबासों में मैं आ गई, बात करता नहीं अब वो तकरार से, रेशमी जब लिबासों में मैं आ गई, बात करता नहीं अब वो तकरार से। और गजल का आखिरी शेर है, अश्क शब भर मेरे कागजों पर गिरे, अश्क शब भर मेरे कागजों पर गिरे, वो शहर में दिखे सारे अशआर से, अश्क शब भर मेरे कागजों पर गिरे, वो शहर में दिखे सारे अशआर से, बात करने लगे आज फिर प्यार से। और पवन में तेरे ही पगतल की आहट है, पवन में तेरे ही पगतल की आहट है, सांसों में तेरी ही गुनगुनाहट है, पर जब तुम सामने आते हो तो बोला नहीं जाता, समझ में नहीं आता यह कैसी घबराहट है, समझ में नहीं आता यह कैसी घबराहट है। तो चलिए मैं एक आपको और गजल सुनाने जा रही हूं। कभी सुनी वीणा उठा कर तो देखो, कभी सुनी वीणा उठा कर तो देखो, तराने हंसेंगे बजा कर तो देखो, तराने हंसेंगे बजा कर तो देखो। और मतले के बाद शेर है, जवा धड़कने फिर से होने लगेंगी, जवा धड़कने फिर से होने लगेंगी, नजर से नजर को मिला कर तो देखो, नजर से नजर को मिला कर तो देखो। और शेर सुनेगा, दीवाने हुए हो बताते सभी को, दीवाने हुए हो बताते सभी को, कभी नाज नखरे उठा कर तो देखो, कभी नाज नखरे उठा कर तो देखो।
और शेर सुनिएगा, चमक चांद जैसी करेगा जहां में, चमक चांद जैसी करेगा जहां में, बुझे एक दिए को जला कर तो देखो, बुझे एक दिए को जला कर तो देखो। और गजल का आखिरी शेर है, अगर है वतन तुमको माँ से भी प्यारा, अगर है वतन तुमको जान से भी प्यारा, तिरंगे में खुद को सजा कर तो देखो, तिरंगे में खुद को सजा कर तो देखो, कभी सुनी वीणा उठा कर तो देखो, तराने हंसेंगे बजा कर तो देखो। सुनाने जा रही हूँ और गजल का मतला सुनिए, मुझे हाल दिल, मुझे हाल दिल, मुझे हाल दिल सुनाने वो आया, संभालो संभालो रिझाने वो आया, मुझे हाल दिल सुनाने वो आया, संभालो संभालो रिझाने वो आया। और शेर सुनिए, मेरी मुफलिसी, मेरी मुफलिसी, मेरी मुफलिसी पर हंसाने सभी को, मेरी मुफलिसी पर हंसाने सभी को, मददगार बन के सताने वो आया। और शेर सुनेगा, परेशान होती, परेशान होती, परेशान होती मेरी रूह जिससे, परेशान होती मेरी रूह जिससे, फसाना वही फिर सुनाने वो आया। और शेर सुनेगा, घड़ी वस्ल की थी, घड़ी वस्ल की थी, घड़ी वस्ल की थी, घना था अंधेरा, घड़ी वस्ल की थी, घना था अंधेरा, दिया चाहतों का जलाने वो आया। और शेर सुनिए, जलाया था जिसने, जलाया था जिसने, जलाया था जिसने नशे मन को मेरे, उसी आग को फिर बुझाने वो आया। और शेर सुनिए, रखे थे किताबों में, रखे थे किताबों में, रखे थे किताबों में खत जो पुराने, रखे थे किताबों में खत जो पुराने, कसम याद उनकी दिलाने वो आया। और गजल का आखिरी शेर है, छुपा कर रखे थे, छुपा कर रखे थे, छुपा कर रखे थे आंसू जो मैंने,
छुपा कर रखे थे आंसू जो मैंने, पकड़ हाथ मेरा रुलाने वो आया। छुपा कर रखे थे आंसू जो मैंने, पकड़ हाथ मेरा रुलाने वो आया। और अब मैं आपको एक गजल और सुना रही हूँ। गजल का मतलब है, चैन दिल को बड़ा गया, चैन दिल को बड़ा आ गया, वो नजर क्या जरा आ गया, चैन दिल को बड़ा आ गया, वो नजर क्या जरा आ गया, चैन दिल को बड़ा आ गया। और शेर सुनिए, हारने की वजह से मुझे, हारने की वजह से मुझे, हारने की वजह से मुझे जीतने का मजा आ गया, हारने की वजह से मुझे जीतने का मजा आ गया। और शेर सुनिए, तोड़ कर बेड़ियां जब चला, तोड़ कर बेड़ियां जब चला, तोड़ कर बेड़ियां जब चला, मंजिलों का पता आ गया। और शेर सुनिए, हौसला रात में जो रखा, हौसला रात में जो रखा, हौसला रात में जो रखा, फिर सवेरा नया आ गया, फिर सवेरा नया आ गया। और शेर सुनिए, झील सी आंख जो मिल गई, झील सी आंख जो मिल गई, झील सी आंख जो मिल गई, डूबने का मजा आ गया, डूबने का मजा आ गया। और शेर सुनिए, वो कली फूल क्या बन गई, वो कली फूल क्या बन गई, वो कली फूल क्या बन गई, दरमिया फासला आ गया, दरमिया फासला आ गया, चैन दिल को बड़ा आ गया, वो नजर क्या जरा आ गया, चैन दिल को बड़ा आ गया। चलिए आखिर में मैं आपको एक गजल और आपके सामने पेश कर रही हूँ। ये गजल मेरे वतन पर है, मेरे देश पर है। तो गजल का मतला है, गजल का मतला सुनिए। गुलशने खुल्द का है नजारा वतन, गुलशने खुल्द का
है नजारा वतन, आसमां पे चमकता सितारा वतन, गुलशने खुल्द का है नजारा वतन, आसमां पे चमकता सितारा वतन। और शेर सुनिए, शेख और ब्रह्मन बाग के फूल हैं, शेख और ब्रह्मन बाग के फूल हैं, है नहीं ये तुम्हारा हमारा वतन, शेख और ब्रह्मन बाग के फूल हैं, है नहीं ये तुम्हारा हमारा वतन। और शेर सुनेगा, आज भी सरजमी नाज उन पर करे, आज भी सरजमी नाज उन पर करे, आज भी सरजमी नाज उन पर करे, जो कहे जान से भी है प्यारा वतन। और शेर सुनेगा, सांस जब आखरी रह गई तब कहा, सांस जब आखरी रह गई तब कहा, सांस जब आखरी रह गई तब कहा, अब संभालो इसे ये तुम्हारा वतन, सांस जब आखरी रह गई तब कहा, अब संभालो इसे ये तुम्हारा वतन। और शेर सुनेगा, चांद तारे जमी पर उतरते दिखे, चांद तारे जमी पर उतरते दिखे, चांद तारे जमी पर उतरते दिखे, जब हिमालय से मैंने निहारा वतन, चांद तारे जमी पर उतरते दिखे, जब हिमालय से मैंने निहारा वतन। और गजल का आखिरी शेर है, जब तिरंगे में लिपटा किसी माँ का लाल, जब तिरंगे में लिपटा किसी माँ का लाल, सर लगा कर के रोया है सारा वतन, गुलशने खुल्द का है नजारा वतन, आसमां पे चमकता सितारा वतन। आभार, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।